Now I'm going to discuss the topic, the nature of viruses. What is the nature of a virus? Basically, a virus is a piece of software that can infect other programs by modifying that. जो वायरस होता है वो क्या होता है, एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर होता है जो क्या कर सकता है, दूसरे प्रोग्राम्स को इन्फेक्ट कर सकता है बाय मॉडिफाइंग, उनको मॉडिफाई करके वो उसको इन्फेक्ट कर सकता है. द मॉडिफिकेशन इंक्लूड्स अ कॉपी ऑफ द वायरस प्रोग्राम. जो मॉडिफिकेशन होता है उसमें आपका क्या हो सकता है, एक कॉपी हो सकता है वायरस प्रोग्राम का, which can then go on to infect other programs. जो क्या कर सकता है, फिर से दूसरे प्रोग्राम्स को इन्फेक्ट कर सकता है. A virus can do anything that other programs do. जो वायरस होता है वो कुछ भी ऐसा कर सकता है जो कि दूसरे प्रोग्राम कर सकते हैं. Can do anything that other programs do. The only difference is that it attaches itself to another program and executes secretly when the host program is run. डिफरेंस यही होता है एक वायरस प्रोग्राम और किसी दूसरे प्रोग्राम में कि जो वायरस होता है वो क्या करता है, खुद को किसी दूसरे प्रोग्राम के साथ अटैच करता है और सीक्रेटली वो क्या करता है, अपना एग्जीक्यूशन को करता है जब कोई होस्ट प्रोग्राम को हम लोग रन करते हैं. Again, I'm repeating, the only difference is that it attaches itself to another program and executes secretly when the host program is run. Once a virus is executing, it can perform any function such as erasing files and programs. एक बार अगर वायरस एग्जीक्यूट हो जाता है तो वो परफॉर्म कर सकता है कोई भी फंक्शन, जैसे मान लीजिए एग्जांपल्स आर रिटन हियर, इरेजिंग फाइल्स एंड प्रोग्राम्स. ओके, erasing files and programs. So what we can say that virus is what? A virus is a piece of software. A virus is a piece of software that can infect other programs by modifying them. So जो एक वायरस होता है इसका भी क्या होता है, अपना एक लाइफ टाइम होता है. ठीक है. So when the virus is going to begin, when the virus is, what is the typical its phases? So we can see that during its lifetime, virus जो है अपने lifetime में, it typically goes through the following 4 phases. Okay, कोई भी virus जो होता है अपने lifetime में इन 4 phases, there are 4 phases I mentioned here. I will tell you, brief you out. इन 4 phases के through क्या करता है, जाता है. So we are going to see what are the 4 phases. The first phase a typical virus goes through during its lifetime is your dormant phase. Dormant phase कौन सा phase होता है? In this phase the virus is idle. जब dormant phase में होता है जो virus होता है वो कैसा होता है, आपका idle होता है. The virus will eventually be activated by some event. जो virus होता है वो activate कैसे होता है, किसी event से, जैसे कि कोई date, presence of another program or file, or capacity of the disk exceeding some limit. Not all viruses have this stage. ये जो डॉर्मेंट फेज होता है इसमें क्या होता है, वायरस आइडल होता है. जो वायरस होता है वो किसी इवेंट से एक्टिवेट होता है, जैसे डेट हो गया, प्रेजेंस हो गया किसी दूसरे प्रोग्राम का या फाइल का, कैपेसिटी जब किसी डिस्क का क्या होता है, एक्सीड करता है लिमिट को. और सारे वायरसेस का, जो सारे वायरसेस होता है, दे डोंट हैव दिस डॉर्मेंट फेज. द नेक्स्ट फेज इज योर प्रोपागेशन फेज. व्हाट इज दिस प्रोपागेशन फेज? जो वायरस होता है, ठीक है, virus places an identical copy of itself into another programs or into certain system areas on the disk. Propagation phase में क्या करता है, जो वायरस होता है अपना एक आइडेंटिकल कॉपी किसी दूसरे प्रोग्राम में प्लेस करता है या फिर वो सिस्टम एरिया में प्लेस करता है किसी भी डिस्क के. ओके, again I'm repeating, the virus places an identical copy of itself into another programs or into certain areas on the disk. Each infected program will now contain a clone of the virus. जो भी आपका infected program होता है, जो भी infected areas हो या system का, वो अब क्या contain करता है, clone contain करता है virus का, which will itself enter a propagation phase. जो खुद ब खुद क्या करेगा, फिर से propagation phase में आपका enter कर जाएगा. Again I'm repeating, each infected program will now contain a clone of the virus, which will itself enter a propagation phase. The next phase is your triggering phase. Triggering phase में क्या होता है, वायरस जो होता है जहाँ पे एक्टिवेट हो जाता है. The virus is activated to perform the function for which it was intended. ये जो वायरस का प्रोग्राम जिस इंटेंशन के साथ लिखा गया है वो क्या होगा, उसके लिए एक्टिवेट हो जाएगा. The virus is activated to perform the function for which it was intended. वो क्या करेगा, एक्टिवेट होकर अपने जो फंक्शन है उसको वो परफॉर्म करेगा जिसके लिए उसको बनाया गया है. As with the dormant phase, the triggering phase can be caused by a variety of system events.
जैसे कि हम लोगों ने देखा डॉर्मेंट फेज में, कि डॉर्मेंट फेज में क्या होता है, जो आपका वायरस होता है वो आइडल होता है लेकिन एक्टिवेट होता है कुछ इवेंट्स से। सो लाइक दैट एज विद द डॉर्मेंट फेज की जैसे जो ट्रिगरिंग फेज होता है वो भी काउज होता है कैसे, कुछ सिस्टम इवेंट्स के वजह से ये काउज होता है, by variety of system events it is caused, including what count of number of times that this copy of the virus has made copies of itself. Okay, again I'm repeating, as with the dormant phase, जो triggering phase होता है वो भी cause होता है, but a variety of system events including what the including a count on the number of times that this copy of the virus has made copy of itself. जितनी बार ये जो आपका वायरस होता है अपने कॉपी को क्या करता है, बनाता है, उसका एक काउंट को भी ये क्या करता है, इंक्लूड करता है ट्रिगरिंग फेज, यानी कि उतनी बार ये क्या करता है अपने फंक्शंस को परफॉर्म कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या आपका एग्जीक्यूशन फेज। एग्जीक्यूशन फेज में क्या होता है, द फंक्शन इज परफॉर्म, जिस फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए वायरस को बनाया गया था वो फंक्शन क्या हो चुका है, आपका परफॉर्म हो चुका है, that means the virus has been executed. And next what the function may be harmless, such as the message on screen, such as the destruction of programs and data files. फंक्शन जो होता है वो आपका हार्मलेस भी हो सकता है, जैसे कि सिंपल कोई मैसेज हो स्क्रीन में, या फिर डैमेजिंग भी हो सकता है, जैसे कि कोई प्रोग्राम को डिस्ट्रक्ट कर दिया जाए, किसी डेटा फाइल को डिस्ट्रक्ट किया जाए। ठीक है, अगेन आई एम रिपीटिंग, इन द एग्जीक्यूशन फेज व्हाट हैपेंस, द फंक्शन इज परफॉर्म, जो फंक्शन होता है वो परफॉर्म हो जाता है। ये फंक्शन कैसा हो सकता है, आपका हार्मलेस भी हो सकता है, डैमेजिंग भी हो सकता है। हार्मलेस कैसा है, जैसे कि कोई मैसेज आपका किसी स्क्रीन पे है, या फिर डैमेजिंग के लिए हम लोग क्या बोल सकते हैं, जैसे कोई भी आपका डेटा फाइल या प्रोग्राम से वो क्या हो सकता है, आपका डिस्ट्रॉय हो सकता है। ठीक है, दैट कैन बी डिस्ट्रक्टेड। नाउ वी कैन सी द वायरस स्ट्रक्चर। जो वायरस होता है वो क्या हो सकता है, डिपेंडेंट भी हो सकता है, फिर पोस्टपोनेड भी हो सकता है टू एन एग्जीक्यूटेबल प्रोग्राम। ओके, और इट कैन बी एम्बेडेड इन सम अदर फैशन। वायरस जो होता है वो कैसा हो सकता है, आपका डिपेंडेंट हो सकता है, पोस्टपोनेड हो सकता है किसी भी एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम में, या फिर उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी और तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको एम्बेड कर सकते हैं। ठीक है, अटैच कर सकते हैं किसी प्रोग्राम में। जो की होता है इसका ऑपरेशन का इज दैट, की टू इट्स ऑपरेशन इज दैट द इन्फेक्टेड प्रोग्राम व्हेन इन्वोक्ड, इसका जो ऑपरेशन है वो क्या है, इसका जो की है वो क्या है कि its operation is that the infected program when invoked, जब भी किसी भी infected प्रोग्राम को इन्वोक करेंगे, ये क्या करेगा, पहले ये वायरस कोड को एग्जीक्यूट करेगा। ओके, whenever the infected program will be invoked, it will first execute the virus code and then execute the original code of the program. जिस भी प्रोग्राम में जो आपका वायरस है वो क्या हो गया, आपका एम्बेड हो गया है, अटैच हो गया है, उसको जब हम लोग क्या करेंगे, एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे, इन्वोक करेंगे, तो क्या होगा, सबसे पहले जो वायरस कोड होगा वो आपका एग्जीक्यूट करेगा, एंड उसके बाद क्या एग्जीक्यूट करेगा, जो आपका प्रोग्राम का ओरिजिनल कोड होगा। ओके, नेक्स्ट क्या है, देखिए यहाँ पे जो आपका एक इन्फेक्टेड प्रोग्राम होता है begins with virus code and works as follows. जो भी आपका इन्फेक्टेड प्रोग्राम होता है वो क्या होता है, वायरस कोड के साथ स्टार्ट करता है, काम कैसे करता है, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, works as follows. The first line of the code is jump to the main virus program. जो पहला लाइन होता है कोड का वो कहाँ जंप कर जाता है, जो मेन वायरस का प्रोग्राम होता है वहां जंप कर जाता है। जो सेकंड लाइन होता है is a marker that issued by the virus to determine whether or not a potential victim program has already been infected with this virus. सेकेंड लाइन क्या होता है, एक स्पेशल मार्कर होता है जो कि आपका क्या करता है, इशूड होता है बाय द वायरस, डिटरमाइन करने के लिए कि जो आपका प्रोग्राम है, विक्टिम प्रोग्राम है, वो आपका इन्फेक्टेड हुआ है इस वायरस से या फिर नहीं हुआ है। When the program is invoked, जब प्रोग्राम को हम इन्वोक करते हैं तो जो कंट्रोल होता है वो इमीडिएटली आपका ट्रांसफर हो जाता है कहाँ, मेन वायरस प्रोग्राम में। जब भी कोई प्रोग्राम को हम इन्वोक करते हैं इमीडिएटली वो ट्रांसफर हो जाता है कंट्रोल किसके पास, जो मेन वायरस प्रोग्राम है। द वायरस प्रोग्राम फर्स्ट सीक्स आउट अनइफेक्टेड एग्जीक्यूटेबल फाइल्स एंड इन्फेक्ट्स देम। जो प्रोग्राम होता है वायरस प्रोग्राम, वो सबसे पहले क्या करता है, जो आपका अनइफेक्टेड एग्जीक्यूटेबल फाइल्स है उसको वो इफेक्ट करता है। नेक्स्ट क्या होता है, वायरस कुछ फंक्शंस को परफॉर्म करता है, कुछ एक्शन को परफॉर्म करता है। देखिए यहाँ पे नेक्स्ट, द वायरस मे परफॉर्म सम एक्शन यूजुअली डिटरमिनल टू द सिस्टम। ओके, नेक्स्ट क्या होता है, दिस एक्शन कुड बी परफॉर्म एवरी टाइम द प्रोग्राम इज इन्वोक्ड। ये एक्शन उतनी बार किया जाएगा जितनी बार हम लोग क्या करेंगे, उस प्रोग्राम को हम लोग इन्वोक करेंगे। और इट कुड बी लॉजिक बॉम्ब दैट ट्रिगर्स अंडर सर्टेन कंडीशंस, और या फिर हम लोग ये बोल सकते हैं ये क्या है, आपका एक लॉजिक बॉम्ब है जो जितनी बार हम लोग उसको इन्वोक कर रहे हैं कुछ एक पर्टिकुलर सर्टेन कंडीशंस के अंदर, उतनी बार क्या हो जाएगा, ट्रिगर हो जाएगा। एंड फाइनली क्या होगा, जो वायरस
वायरस होगा, द वायरस ट्रांसफर्स कंट्रोल टू द ओरिजिनल प्रोग्राम। जब वायरस का एग्जीक्यूशन हो जाता है तो वो क्या करता है, अपना जो कंट्रोल है वो ओरिजिनल प्रोग्राम को ट्रांसफर करता है। इफ द इन्फेक्शन फेज of the program is reasonable rapid, user is unlikely to notice any difference between the execution of an infected or uninfected program. अगर जो इन्फेक्शन फेज होता है किसका प्रोग्राम का, वो बहुत ही रैपिड होता है, बहुत जल्दीबाजी में होता है, तो यूजर जो होता है वो ऐसा अनलाइकली होता है कि वो नोटिस कर सके कोई भी डिफरेंस बिटवीन व्हाट, द एग्जीक्यूशन ऑफ एन इन्फेक्टेड और अनइन्फेक्टेड प्रोग्राम। इन्फेक्टेड प्रोग्राम इन्फेक्ट हुआ है या फिर नहीं हुआ है, उसको नोटिस करने के लिए थोड़ा सा क्या हो जाता है, यूजर unlikely हो जाता है. The user is not able to notice the difference whether the execution is of the infected or the uninfected program. So basically we can see virus जो है, वायरस कैसे काम कर रहा है, वायरस का क्या फेजेस है, वायरस का क्या नेचर है. So generally जो वायरस होता है, that is what is a piece of software that can infect other programs. Okay, thank you.